और जी अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो प्यारे भाइयों, 15 अदद कबूतर है मेरी जान, ये फार सेल। ये जिन पे नीले रंग लगे हैं सारे एक छत के कबूतर है। ये गोल्डन कबूतर का शौक करें ज़रा आप, स्लेटी गोल्डन कबूतर है। ये कबूतर कल मैंने पकड़ा था, टैडी कबूतर है मेरे भाई, ये देखें, ठीक है। शौक करें ज़रा, 15 अदद है। ये दबाज कबूतर देखें आप, अल्लाह के हुक्म से ज़ीरा दबाज कबूतर है और लाजवाब है। ये देखें ज़ीरा गोल्डन कबूतर है। ये बच्चा भी पकड़ा है कल, प्योर कसूरी जैलदार बच्चा है। ये देखें, चेक करें, शौक करें ज़रा। ये चपड़ा कबूतर है, चेक कर लें मेरे भाई। 15 अदद पीस है। ये बच्चा है, ये लाल आँखों का काला, सही है जी। शौक आप कर लें, गोल्डन मादी है मेरे भाई। जो है यही है, सारे के सारे ये बैठे हुए हैं बिल्कुल न्यू पर, बिल्कुल साफ़ सुथरे न्यू परों पे लैस हुए हैं। ये नीले रंग वाले कबूतर सारे एक घर के कबूतर हैं। ये 15 पीस हैं। लोकेशन मेरे भाई लाहौर शहर की, कारगोवाल पाकिस्तान हो जाएंगे। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले, ठीक है जी। चेक कर लें आप, कोई कबूतर हल्का नहीं है इनमें, अल्लाह के हुक्म से। ये लाखी मादी है, चेक करें ज़रा, जोड़े लगाएं चाहे इसे उड़ाएं। ये देखें, प्योर लाखी मादी है, ठीक है। ये कबूतर है, ये देखें, इसके साथ ही चाहे इसको जोड़े लगा लें, इसके अंदर ही जोड़ा बन जाएगा। ये चेक कर लें आप, 15 पीस, ठीक है जी। चेक कर लें आप।